वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज संजीव एंड यू आर वाचिंग संजू मोड्स। तो दोस्तों, आपने एक वीडियो देखी, एक छोटा सा अपडेट था बाइक के बारे में कि जो मैंने एयर फिल्टर लगाया था उसकी परफॉर्मेंस कैसी थी। उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, आप भी अपनी बाइक में लगा सकते हैं। इजी टू इंस्टॉल है, आराम से लगा के, और 100% वो बाइक की परफॉर्मेंस को चेंज कर देता है। मेरी बाइक की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है, पिकअप में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है। तो और मैंने उसको चेक की, जो टायर्स मैंने लगाए हैं, ब्रेक्स लगाए हैं और सस्पेंसर जो भी मतलब इंस्टॉल किया है, उसको चेक करने के लिए मैंने वीडियो बनाई थी। तो सब कुछ प्रॉपर काम कर रहा है। आप भी इस तरह की मॉडिफिकेशन अपनी बाइक में कर सकते हो। तो बस दोस्तों, इस वीडियो में बस इतने अपडेट देना था। वीडियो देखने के लिए थैंक्स।